कोरोना के संकट से हर तबका प्रभावित है, चाहे अमीर हो या गरीब। लेकिन इस महामारी में सबसे ज्यादा प्रभावित निम्न वर्ग है, जो रोजाना कुआं खोदना और पानी पीना वाली कहावत को चरितार्थ करता है। हफ्तों से लॉकडाउन से जूझ रहे इस तबके के लिए उज्जैन के लोकप्रिय सांसद अनिल फिरोजिया भी अधिकांश समय इस निम्न वर्ग के लिए 2 टाइम के खाने के इंतजाम में लगे रहते हैं और अक्सर अपने हाथों से भी खाना बनाने में गुरेज नहीं करते हैं। खाना बनाते समय वो सोशल डिस्टेंसिंग न केवल खुद के लिए बल्कि अपने सहयोगियों के लिए भी पालन अक्षरशः करते हैं। उज्जैन और आसपास के इलाकों में घूम घूम कर लोगों से उनकी जरूरत के बारे में मालूमात करते हैं और उसका इंतजाम उसी दिन ही करने की कोशिश करते हैं। करंट न्यूज टुडे के लिए उज्जैन से बलदेव राज की रिपोर्ट।